यार चाहत बड़ा हो गया है। तूने कब देखा? कुछ भी मतलब कुछ भी। ये लंड है या एंटमैन है? ये बड़ा भी हो जाता है, ये छोटा भी हो जाता है। ये कहना क्या चाहते हो? ये कहना क्या चाहते हो? अभी कुछ टाइम पहले यही दीदी बोल रही है कि छोटा है, अभी कुछ भी हग रहे हो तुम, कुछ भी हग रहे हो। आज एक ना चीज पता लगी मुझे, एंटमैन हमारे लिए जैसा नहीं, लंड हमारे एंटमैन जैसा है।